राम राम सारे भाई ने तो स्वागत है हमारे और एक नई वीडियो में। तो गाइस मैंने एक रात को वीडियो डाला था जिसमें बोला था कि आज से अब रोज़ व्लॉग्स आएंगे। तो गाइस आज हम करने वाले हैं इस ट्रैक्टर से यहाँ पे ऑफ रोडिंग। फुल्ली रेती हुई है जगह, यहाँ पे ऑफ रोडिंग करेंगे एकदम से। आप लीजिए मज़ा। और इसको बनाने वाला वीडियो है पर वो डिलीट हो चुका है यूट्यूब की तरफ से। तो हम अभी वीडियो बनाते हैं, लेट्स स्टार्ट करते हैं। चलो गाइज अब स्टार्टिंग करते हैं। चलो गाइज अब पावर देते हैं।